हेलो गुड मॉर्निंग। आज भी आप साउंड ऑफ वॉवल ओ के वर्ड्स 4 लेटर्स में आपने लिखने हैं और फिर उसको आपने रीड करते हुए मेरे पास ऑडियो सेंड करनी है। जैसे ये BOO के बुक, LOO के लुक, COO के कुक, TOO के टुक, DOWN डाउन, TOWN टाउन, ROAD रोड, रोड जिसपे सड़क जिसको बोलते हैं रोड, LOAD लॉर्ड, BORN बॉर्न, HORN हॉर्न, CORN कॉर्न, FOOL फूल, COOL कूल, FOOL फूल, POOL पूल, WOOL वूल, STOOL स्टूल, MOON मून, SOON सोन, DOVE डव, LOVE लव।